Hello Friends, आपका अपना English Fluency Coach आज लेकर आया है Two Word Sentences लेकिन, लेकिन, लेकिन ये वो वाले sentences नहीं है जो आपको पहले से आते हैं बल्कि ये वो sentences हैं जो आप बोलना तो चाहते हैं लेकिन बाचीत के दौरान आपके जहन में नहीं आते हैं इन sentences के structure में सबसे पहले वर्ब आती है और अगला जो word होता है वो noun होता है या pronoun होता है या adverb होता है तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं gain wisdom gain का meaning होता प्राप्त करना और wisdom का meaning होता है समझदारी या बुधिमानी तो gain wisdom का meaning होता है और wisdom का meaning होता है अवसाद तो overcome depression का meaning होता है अवसाद पर विजय पाओ या अवसाद को नियंतरित करो baffle him बैफल का meaning होता है उल्जन में डालना बैफल him उसे उल्जन में डाल दो maintain balance maintain balance means संतुलन बनाए रखो think twice दो बार सोचो think again फिर से सोचो construct something कुछ निर्माण करो get conscience दोस्तो conscience का meaning होता है अच्छे बुरे का ग्यान get conscious में बनाए means अच्छे बुरे का ग्यान प्रात करो control negativity नकारात्मक्ता पर नियंतरन रखो embrace दोस्तो embrace जो word है इसके दो meaning होते हैं एक तो होता है गले लगाना और दूसरा होता है स्वेच्छा से स्विकार करना embrace her इसका meaning हुआ उसे गले लगाओ embrace change इसका meaning हुआ बदलाओ को स्वेच्छा से स्विकार करो admire him admire का meaning होता है किसी के प्रती आदर्व प्रशंसा का भाव रखना admire him का meaning हुआ उसके प्रती आदर्व प्रशंसा का भाव रखो great carrot दोस्तो great यह महानवाला great नहीं है महानवाले great की spelling होती है g-r-e-a-t और इसकी spelling है g-r-e-t-e इस great का meaning होता है कद्दूकस करना great carrot means गाजर को कद्दूकस करो hide nothing कुछ मच्छिपाओ inspire somebody किसी को प्रेरित करो quit smoking धुम्रपान छोड़ दो educate people लोगों को सिक्षित करो console her उसे सांत मना दो live peacefully शांती से जीयो go ahead आगे बढ़ो या आगे जाओ observe everything हर चीज को ध्यान से निरिक्षन करो search हिम उसकी तालाशी लो behave yourself धंग से बरताव करो weigh yourself अपना वजन करो या खुद को तॉलो that's all friends for today I'm sure you will remember these sentences and use in your conversation thank you friends for watching this video bye friends अपना बंगे बरताव और लो